अब दोस्तों इसको हम चेक करते हैं। इसके अंदर जो आवाज़ आ रही है, मेरे हिसाब से इसका नट में समस्या है। बाकी खोलते हैं फिर देखो पता चलता है। आप लोग लाइक सब्सक्राइब जरूर करते रहे करो दोस्तों, उससे मेरा मनोबल बढ़ता रहेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। दोस्तों देखो ये नट खोल रहे हैं इसका। ट्रिपल सीटर इसका हमने निकाल दिया और इसका नट दोस्तों, ये नट देखो, ये नट जो है ना इसका ढीला हो चुका है। ये देखो गोटी, इधर इधर दिखाओ। ये हमने गोटी बनवाई है इसके लिए, खोलने के लिए, इसे टाइट करने के लिए। ये हाथ लगा के यहाँ पे ऐसे हाथ लगाओ जरा थोड़ा सा। हाँ ठीक है, ये बस हो गया टाइट। ये हमने नट टाइट कर दिया है, ये बिल्कुल ओके हो गया। और ये हमने गोटी बनाई है इसका खोलने बंद करने के लिए। दोस्तों अब इसमें देखो बिल्कुल आवाज़ आना बंद हो गई है। अभी बिल्कुल ओके चल रहा है, इसमें कोई समस्या नहीं है। ठीक है, आगे अगर आप लोगों को कभी भी इसमें दिक्कत लगे तो सबसे पहले इसका नट चेक करें, फिर इसके बाद काम करें। देखो दोस्तों, और सब्सक्राइब भी कर दे करो दोस्तों, लाइक भी कर दे करो, उससे हमारा मनोबल बढ़ता है। धन्यवाद।